भैया छोटी बच्ची की चूड़ियां है, वही है साहब। कितने का दे रहे हो? वो 10-10 रुपये में कोई भी ले लीजिए। 10 में दे रहे हो? हाँ, छोटी बड़ी कोई भी ले लीजिए। अरे बहुत बढ़िया। 1 लाख का बिजनेस कर दिए हो? कर दिए भैया, मुस्कान बोल रही है तुम्हारी। अरे नहीं भैया झूठ मत बोलिए, प्रयागराज की धरती पे बैठे हो। अरे भैया आए हाय, आए हाय भैया आपकी समाइल। मतलब 2-3 लाख कमा ही लिए हो का? अरे क्या बात है, अरे अच्छी बात है भैया। अब गठिया लीजिए। इतनी बड़ी धूप में बैठे हो देखो।